योगा करते हैं उसकी वजह से थोड़े से बचे हुए, नहीं तो एक साइड अप पे एक साइड डाउन, एक पाँव छोटा बना दिया। यही तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम, यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, पेन यही करता है। तो क्या रहता है, हाँ C1 के बाद T1 पे चलते हैं। T1 से T3-4 तक क्या रहता है, चेस्ट में पेन आना, हैवीनेस रहना, ये प्रॉब्लम रहता है, तो उसको क्लोज करते हैं हम। कई बार क्या होता है, शोल्डर फ्रोजन की वजह से भी ये जाम मिलता है, ठीक है। तो इसके लिए सबसे फर्स्ट है, पहले इसको हल्के से नॉर्मल से स्टार्ट करते हैं। T1 पे हाथ रखने अपने दोनों, ये चीज़ यूज करनी है हमको, ठीक है। हाथों की मूवमेंट ये रहेगी, जिसको पता ना लगे अपनी स्पाइन के साथ साइड में, ठीक है। वो दीजिए लेना। क्या करेंगे, T1 पे ये दोनों जो T1 से स्टार्ट है, ठीक है, अपना हाथों की मूवमेंट ये रहेगी, फिंगर का यूज नहीं लेना, इतने हिस्से का यूज लेना हमने। इसको थोड़ा सा आगे करके प्रेशर डालना है, ठीक है। T1 हल्का लूज आगे की तरफ, ब्रीथ इन आउट थ्रस्ट। T12 तक, T2 T3 T4 हाथों की प्लेसमेंट ये रहेगी, इधर आ जाइए सभी। हाथों की प्लेसमेंट मेरी ये रहेगी, ठीक है। सर इधर आ जाइए, मेरी तरफ आ जाइए, बिल्कुल बेड के किनारे। ये देख लेना, बिल्कुल बेड के किनारे पे लेटा लीजिए। ठीक है, इधर आ जाइए आप। हाथों की प्लेसमेंट मेरी ये रहेगी, लिटा लिया मैंने। इसको ब्लॉक रखूंगा मैं अपनी बॉडी से, ब्रीथ इन आउट थ्रस्ट, साथ में, ठीक है। ब्रीथ इन आउट, ठीक है। T12 तक ही लेके जाएंगे, 3 बार में कंप्लीट हो जाएगा। इसके हाथ छोटे तो उसके 4 में होगा। ये कीजिए, एक साइड से T12 तक रहेगा, थोड़ा सा नीचे हो जाएगा उधर, ठीक है। हाथ को ऐसे पकड़ लीजिए अपने, बॉडी को अपना जो नी आएगा T12 पे आएगा, ठीक है। ये पकड़ना है, रिलैक्स रखना है बॉडी को, ब्रीथ इन आउट, ठीक है। पूरा थ्रोसिस खोला, पूरा थ्रोसिस ओपन हो जाएगा। दूसरा आइए, अभी निकालेंगे। पकड़ने में दिक्कत आ रहा है तो मूवमेंट क्या करेंगे, ये रखेंगे, मूव किया, ठीक है, ये रहेगा। ये रखेंगे, मूव किया, कीप स्माइलिंग, कीप स्माइलिंग। उनको मूव किया, ठीक है। ये वो उधर का ही है, वही प्रेशर है। इधर इधर, अभी इसको रोटेट करिए, हाँ जी, पूरा टेस्ट करिए। इधर नहीं रखना, उधर रखना है, इधर स्पाइन के साथ में उधर, हाँ जी, ठीक है। T12 11 और 12 ऐसे नहीं मैं देखना 2 बच्चे भी हैं घर में। नहीं सर इधर रखना है ना, ऑपोजिट हाँ साइड जी, फ्रेंड है, opposite। उसको करेगा। आया ना, से लेके T12 तक रोटेशन देंगे। हाथों की प्लेसमेंट ये रहेगी, हल्का सा रोटेशन करना है, ब्रीथ इन आउट, ठीक है। इनका तो फ्री में ट्रीटमेंट हो रहा है। ठीक है, हाथों की प्लेसमेंट ये, जैसे ये मैंने रखा,
ये किया और हल्का सा रोटेशन, ठीक है इससे क्या सही होगा? सर T1 से लेके T2